it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू द चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है मंडे, सोमवार, छुट्टी है। यहाँ पे है फैमिली डे। हैप्पी फैमिली डे। आप लोग भी हमारी फैमिली का एक्सटेंडेड हिस्सा हो तो आप लोगों को भी हैप्पी फैमिली डे। और आज फैमिली डे छुट्टी की शुरुआत हम कर रहे हैं यम्मी यम्मी दाल पूरी से, जो मम्मी बना रहे हैं। इसको दाल पूरी बोलते हैं, बट ये पूरी नहीं होता है, ये होता है पराठा ही, दाल स्टफ पराठा। पर पूरी भी बनता है, बट मोस्टली हम पराठा ही खाते हैं। और लास्ट 2 दिन से बहुत हेवी खाना हो रहा है, तो आज पराठा ही खाएंगे। तो चने की दाल को रात को ही सोक करके रख दिया था और मॉर्निंग में उसको बॉईल कर लेना है। टू मच बॉईल नहीं करना है, लाइक दरदरा टाइप रहना चाहिए उसमें। और सारे मसाले ऐड किए, नमक, अदरक, धनिया पत्ती, मिर्च, और जो मैंने छोले मसाले बनाए थे ना वो ऐड कर दिया। वैसे आप भुना हुआ कोई भी मसाला ऐड कर सकते हो, लाइक जीरा, धनिया, सौंफ का जो भुना हुआ मसाला होता है ना वो ऐड कर सकते हो। और आटा थोड़ा सॉफ्ट गूंदना, मैंने थोड़ा हार्ड गूंद दिया है। मम्मी ने ऐसे लड्डू बना के रख दिए हैं कि फटाफट से बन जाता है फिर, और पता भी चल जाता है कि कितने पराठे बनेंगे। ये नहीं होता कि किसी को स्टफिंग ज्यादा मिली, किसी को स्टफिंग कम मिली, फिर लड़ाई होती है, मेरे पराठे में स्टफिंग कम है, मेरे पराठे में स्टफिंग ज्यादा है। और पापा वही अपनी सीट पे मफलर के साथ, टोपी के साथ। आज एक्चुअली फिर से स्नो स्नो स्नो। अंदर पता है ठंड नहीं लगती, बट जब आप बाहर देखते हो ना और स्नो क्लाउडी, तो फील होता है कि ठंड लग रही है, ठंड लग रही है। वही धूप हो जाए और बाहर भले -20 क्यों ना हो, अच्छा लगता है, वार्म लगता है। घर के अंदर भी तो सब दिमाग का खेल है। और हाँ, मॉर्निंग रूटीन वाला जो व्लॉग डाला था ना, उसमें काफ़ी लोग बोल रहे थे कि ये वाला बैग कहाँ से आया है। तो मैंने बताया था जब अनुज इंडिया गए थे तो चुंबक से मंगवाया था मैंने, बहुत ज़्यादा प्रिटी। और इसके लिए ना मुझे हमेशा कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। कभी भी येशा के उसके स्कूल में मैं ये बैग लेके चली जाऊँ, 1-2 पेरेंट्स तो बोलते ही बोलते हैं, और ऑफिस में तो मुझे सबने ही बोला है। यहाँ पे जूस बनने की तैयारी हो रही है। कौन सा जूस बन रहा है भाई आज? एप्पल ऑरेंज। एप्पल ऑरेंज। Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving? ये शो कैसा लगा? अच्छे से खाओ, नहीं तो वो ना दाल निकल जाता है। और केयुष रिव्यू ठीक है? काइंड ऑफ फर्स्ट टाइम है ना, फर्स्ट टाइम है उसका, तब इसको टेस्ट डेवलप करना पड़ेगा। हैं कुछ अलग लग रहा है। क्या है इसमें पराठे में स्टफ? spinach, ketchup, मेन कोर्स क्या? ये क्या है? ये जो निकल रहा है इसमें से pasta. आटा। हाँ, आटा भी है, आटा तक हुआ। दाल है वो। Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not नाश्ता पानी डन, चाय भी पी ली है। इस मौसम में तो लगता है कि बस चाय ही पीते रहो। और कल हमारे फ्रेंड्स आए थे, आप लोगों ने लास्ट ब्लॉग के एंड में देखा होगा। तो हमने काइंड ऑफ फैमिली डे कल ही सेलिब्रेट कर लिया। बाहर से खाना वाना मंगवाया और बच्चों को लेके स्लेजिंग के लिए गए थे, तो वहाँ पे मैंने थोड़ा सा ब्लॉग किया था। तो तब तक आप वो देख के आओ और मैं फटाफट से किचन की क्लीनिंग कर लेती हूँ। all the bad and the hurt. I know you tried so hard. भाई कनाडा में फैमिली डे के मजे ऐसे ही लिए जाते हैं। I know you've done your part. आराम से It's not fair. बस। ये हेलो निर्वैर। ओ स्नो में मजा आया? स्नो मजा आया? नहीं सोच रहा है कहाँ आ गया हूँ मैं यार, कहाँ मुझे लेके आ गए ये। हाँ गर्मी लग गई यार, क्योंकि टेम्परेचर उतना ज्यादा नहीं है।
4 डिग्री प्लस में है ना? +4 है और मैं पूरा जैकेट वैकेट पहन के निकली कि ठंड होगी बहुत ज्यादा, क्योंकि क्लाउडी है ना, घर के अंदर से पता नहीं चलता। और बिजी थे ऐसे ही सुबह से, तो फोन खोल के वेदर ऐप चेक नहीं किया। तो यहाँ पे घर से बाहर निकलो तो वेदर ऐप चेक करना बहुत जरूरी होता है, और उसी के अकॉर्डिंग कपड़े पहनना बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि कितनी लेयरिंग करनी है। तो फ्रेंड्स आए हुए हैं, जैसा कि आपने लास्ट ब्लॉग के एंड में देखा ही होगा। तो छोटा प्यारा मेहमान हमारा यहाँ पे स्नो एंजॉय कर रहा है। हम ऐसे ही फैमिली डे वीकेंड एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि नेक्स्ट वीक बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने वाली है। तो आज और कल बढ़िया से आउटडोर एंजॉय कर लेते हैं। चलो अब निर्वैर की बारी। मजा आया सुरभि? बहुत। सुरभि को देख के वैसे इतनी कोजी लग रहा है। अब गया केयूश, और फिर उसको ऊपर आने में बुरी हालत हो जाती है उसकी। ये निर्वैर नीचे जाके और ज्यादा बातें करने लगी। I am having fun. नोज रेड हो गए निर्वैर के। Oh, we left something. इतना सारा खाना। ओके चलो टूट पड़ो। टूटो। ये तो लंच नहीं हुआ है। लंच और डिनर को कंबाइन करके क्या बोलते हैं? डिनर। ओह सुशी। ये क्या है? Look what I found. अच्छा वो वेज टेम्पुरा। वेज Mama, you're not टेम्पो। sure. बर्फ पड़ रही हो या फिर कुछ भी हो, जिंदगी नहीं रुकती। चलती रहती है। अभी हम जा रहे हैं वॉलमार्ट, थोड़ी बहुत ग्रोसरीज करेंगे। कॉस्को बंद होता है फैमिली डे पे। यहाँ पे कोई भी ये वाली जो छुट्टियां होती है ना, तो कॉस्को बंद होता है, बट वॉलमार्ट सुपर स्टोर खुला होता है, बट टाइमिंग में थोड़ी चेंजेस होती है, जल्दी बंद हो जाता है शाम को। अभी अराउंड 12 o'clock हो रहे हैं, तो बस अभी निकलेंगे। आज बहुत हल्का सा लंच खाना है। मम्मी को मैंने बोला है बस पतली वाली दाल बनाना। 2 दिन से बाहर का हैवी खा रहे हैं ना। सैटरडे को पूरी छोले, कल फिर बाहर से इतना कुछ खाया था, तो इसीलिए आज फैमिली डे पे फैमिली के साथ बैठ के दाल चावल खाएंगे, कंफर्ट फूड। कॉस्को का पार्किंग लॉट ही बता रहा है कि कॉस्को बंद है, पर गैस स्टेशन खुला हुआ है, तो एक काम हो जाएगा हमारा। अच्छा नहीं, हमें लगा कि ओपन है, पर सारे लॉक्ड हैं, नहीं चल रहे हैं। गैस स्टेशन भी लॉक्ड है। That car. सारे आ रहे हैं, चेक कर रहे हैं सारा कुछ, बट सारे लॉक्ड है। Why can't they? मतलब वो एक कार खड़ी होती है तो सारे देख सारे लगता है खुला चलो। But don't. कुछ सेंस का फर्क होता है दूसरे गैस स्टेशन से, कॉस्को वाला जो होता है उससे। सारे लोगों को कंफ्यूजन हो रही है कि गैस स्टेशन ओपन है, पर ओपन नहीं है। 4-5 लोग खड़े हैं और ट्राई किए जा रहे हैं। There's a literal like. एक बोर्ड लगा देना चाहिए था, There's क्लोज्ड। a board there, which is just for, like, बेवकूफ बना रहे हैं तो यार, सही मतलब में। फरवरी में अप्रैल फूल बना रहे हैं। नहीं, और इंडिया होता तो अभी चला, ओए खुला है क्या? यहाँ तो पूछ भी नहीं सकते वैसे। पूछ सकते हैं, तो ये कि वो तो नहीं, पास जाके पूछना पड़ेगा ना, दूर से नहीं चिल्ला सकते। Your time. How much longer will you suffer? सबसे पहले फेस वॉश उठा लिया, ये वाला खत्म हो गया था, और हम यही वाला यूज करते हैं, सेरावी का। we found this, and we actually दिस इज सो नाइस। we have this in the backyard. वॉलमार्ट पे भी पूरा समर की चीज़ें आ गई हैं बैकयार्ड को सजाने की। तो यूनिवर्स को हम ये मैसेज भेज रहे हैं कि जल्दी जल्दी समर को भेजो, देखो पूरी तैयारियां शुरू हो गई। ये वाला कवर मिल जाए ना अगर अलग से, तो बहुत सही हो जाएगा, क्योंकि एग्जैक्टली यही वाला है हमारे पास, बस कवर नहीं है। हमने इस बारी दूसरे कवर्स वो प्लास्टिक लगाने की कोशिश की, जो कि बिल्कुल वर्क नहीं करता। ये देखो सारे सीड्स भी आ गए हैं वेजिटेबल्स के, पम्पकिन, क्यूकम्बर, स्प्रिंग अनियन, chili, पेपर्स, चिली, कैरेट्स, जुकीनी। क्योंकि यहाँ पे मार्च से ही ना इंडोर प्लांट करना स्टार्ट कर देते हैं सीड्स को, ताकि मई तक छोटे छोटे सीडलिंग्स आ जाते हैं, फिर ट्रांसफ़र करते हैं वो बैकयार्ड में, मतलब मेन सॉइल में। हमने भी किया था, बट लास्ट टाइम हमने अप्रैल से स्टार्ट किया था। देखते हैं इस बारी कब से स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे ना बड़े क्यूट पॉट्स मिलते हैं। कितना क्यूट है। $8.98 इंटरनेशनल फूड सेक्शन में तो जाना होता ही है।
थोड़े बहुत मसाले चटर मटर मिल जाते हैं, सोया चंक्स, सारे मसाले हैं यहाँ पे। कौन है Crocodile guy. But करोड़पति his head's a गाय। little अमिताभ बच्चन को ये His बोलते head's a little करोड़पति squishy गाय। guy. आज ही क्लीन करके गए हैं ट्रक वाले और एक बार फिर पड़ गए फिर पूरा भर और गया। आज पूरी रात पूरा दिन पड़नी है ना। पूरे दिन है 10 बजे तक रात को। अब इतनी स्नो पड़ेगी तो वार्निंग तो आएगी। बहुत हैवी स्नो है इसीलिए इतनी जल्दी ना भर जाए। फ्लफी वाली नहीं है। नहीं, इतना आलस आता ना इस वेदर में, कुछ करने का मन नहीं करता। ये रही आज की ग्रोसरी। काफी दिनों से ना सूजी नहीं मिल रही थी, तो आज सूजी मिली तो एक नहीं, दो नहीं, तीन पैकेट ले लिए गए हैं। समर्स की तैयारी शुरू हो गई है, किसी ने खूब सारे सीड्स लिए हैं। हाँ भाई नहीं लेके रख लो यार, पता लगा ये भी नहीं मिल रहे। अच्छा, कैरेट्स, स्क्वैश, ये भी डिफरेंट तरह का स्क्वैश, जुकीनी, बैगन, टमाटर के 2 पैकेट्स, बीन्स, क्यूकम्बर, मटर और 2 फ्लावर्स के, कोकोनट मिल्क, इससे कुछ बनाना है स्पेशल तो इसलिए मैंने ये लिया है। पार्ले जी बहुत यूज होता है हमारे घर पे। बर्गर वाले बंस और नॉर्मल वाले ब्रेड भी हैं। छोटा पैकेट लिया है मशरूम का, ये वाला सैलड का पैकेट, योगर्ट के साथ डिप बना के ना बहुत अच्छा लगता है। बिस्किट्स 50-50 और मोनाको। चने की दाल खत्म हो गई थी, धनिया का 2 बंच ले लिया है। आमचूर पाउडर और धनिया के 2-3 पैकेट है। ये धनिया साबुत भी यूज होता है और धनिया पाउडर भी मैं इसी को ग्राइंड करके बना लेती हूँ। और सौंफ। और इंडियन स्टोर से ये श्रेडेड कोकोनट और ड्रम स्टिक्स। It'll be alright. All your life you've tried. शाम के 6:30 हो रहे हैं। बहुत बुरी हालत है, बहुत ज़्यादा स्नो हो रही है। इतनी ज़्यादा स्नो सही में नहीं देखी ना इस सीज़न में, तो बिल्कुल नहीं देखी। बहुत ज़्यादा कंटिन्यूअसली रुकी नहीं है और रात भर चलनी है। क्या ही होगा, कैसे होगा पता नहीं। ठंड नहीं है बट नहीं। बहुत ज़्यादा स्नो है। हद से ज्यादा, मतलब कितना थिक है ना, अराउंड 10 से 12 इंच होगी। 10 से 12 इंच। माय गॉड। और ये साइड के माउंटेन्स देखो कितने बन गए हैं, क्योंकि सब उठा के इधर डाला है। जो वो स्नो क्लीनिंग ट्रक आया था उसने भी डाला है। कि मतलब इतनी पड़िया उठा लो, फिर और पड़िया उठा लो, तो ये उठाई जाएगी। ओके, लेकिन अगर जम जाती है फिर नहीं उठाई जाती। अगर अभी नहीं उठाए, सीधे सुबह आए, फिर तो फिर बुरी हालत। इससे उठाया जाएगा। फिर तो पता नहीं कहाँ तक स्नो पहुंचेगा, गाड़ी कवर हो जाएगी। गाड़ी इतनी थी, जमी तो मैंने साफ की। ये स्नो ब्लोअर से क्लीन कर रहे हैं। अब सोचो ना, इतना अंधेरा है पर फिर भी कितना ब्राइट लग रहा है, क्योंकि वाइट है चारों तरफ। इतनी स्नो पड़ी है अभी जबकि मैं 2 बार क्लीन कर चुका हूँ, ये तीसरी बार है और अभी रात भर पड़ेगी। मजा आएगा, मजा। अगले दिन की सुबह है और देखो कितनी प्यारी धूप आई है। रात भर ना हम उठ के देख रहे थे कि क्या कंडीशन है, मॉर्निंग का क्या करना है। सुबह के 7:45 तक ये श्योर नहीं था कि बच्चे स्कूल जाएंगे कि नहीं। अनुज भी लेट तक कल काम कर रहे थे, सो रहे थे। मैंने पूछा उनसे बट उन्होंने नींद में क्या बोला नहीं समझ में आया। मैंने वो सुबह उठ के केश को बोल दिया कि रहने दे, आज स्कूल नहीं जाना। बाहर धूप तो हो गई थी अच्छे से, पर रोड कंडीशंस बहुत खराब है। पर मम्मी का आज एक स्कैन भी था, उसके लिए जाना इम्पोर्टेंट था, क्योंकि जल्दी अपॉइंटमेंट्स मिलती नहीं है और ये मॉर्निंग वाले अपॉइंटमेंट स्लॉट्स ना बहुत मुश्किल से मिलती हैं। और मेरे लिए यही कंफर्टेबल रहता है कि मैं सुबह सुबह करा लूँ। तो वैसे तो मैंने वर्क फ्रॉम होम लिया है। फाइनली 7:50 को जाके फाइनल हुआ कि बच्चे भी स्कूल जाएंगे। तो बच्चों को मैंने चलो आज कौआ स्नान करो, फटाफट से रेडी हो। और मैं जल्दी से लंच बॉक्स बनाती हूँ। तो लंच बॉक्स में मैंने कॉर्न चीज डाल के उनको बर्गर बना दिया। कितनी जल्दी बना है। अभी आई हूँ हॉस्पिटल से और बहुत ज्यादा भूख लगी है। 10:49 हो गए हैं। ये वाला जो सैलड लेके आई थी ना, बस इसी में दही मिक्स करूंगी। ये वाला ग्रीक योगर्ट। इस वाले सैलड में ना बेसिकली कैरेट, वाइट कैबेज और पर्पल कैबेज होता है। थोड़ा सा पेपर भी ऐड कर दिया है और बहुत हल्का सा नमक। मॉर्निंग में चीज़ ग्रेट किया था ना, थोड़ा ज़्यादा ग्रेट हो गया था, तो इसको यूज़ कर लेते हैं हल्का सा ऊपर से।
लास्ट 9 इयर्स में 9 इयर्स हो गए हमें कनाडा आए हुए और ऐसी स्नो नहीं देखी। फर्स्ट टाइम है इतनी ज़्यादा स्नो। पूरे दिन वाली स्नो काफ़ी भरी हुई है पर ना हल्की होती है, ड्रिजलिंग टाइप होती है, तो गिरती है, मेल्ट होती है। पर कल जो गिर रहा था ना बहुत ज़्यादा हैवी था, तो इतना हैवी स्नो पता नहीं 3 या 4 बारी अनुज ने क्लीन किया होगा। उसके बाद भी मॉर्निंग में बहुत बुरी हालत थी, बट स्टिल रोड कंडीशंस बेटर हैं। लाइक जिस सिचुएशन में था इतनी ज़्यादा स्नो हुई है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छे से उन्होंने हाईवे एंड ऑल क्लीन करके रखा था, तो ड्राइविंग बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं थी। बस मॉर्निंग में ना कार का डोर ही नहीं खुल रहा था, पूरा जैम हो गया था। और मम्मी यहाँ पे धूप, ब्रेड और चाय एंजॉय कर रहे हैं। चलो यम्मी यम्मी ब्रेकफास्ट एंजॉय करते हैं, साथ में चाय भी पीती हूँ और धूप को भी एंजॉय करते हो। और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, कीप स्माइलिंग एंड एज ऑलवेज कीप मेकिंग लॉट्स ऑफ वंडरफुल मेमोरीज। I fell in love with your colors. They kind of tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it.